الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات رواه البخاري أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود پاک پر بزرگان محترم اور عزیز نوجوانوں ایمان یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے انسان تو دنیا میں بہت ہے اور جنات یہ بھی دنیا میں بہت ہے لیکن اللہ تعالی جس سے خوش ہوتے ہیں جس سے محبت فرماتے ہیں اس کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرماتے ہیں ایمان کا مل جانا یہ بہت بڑی نعمت ہے معمولی نعمت نہیں بہت بڑی نعمت ہے ایک آدمی کے پاس ایمان نہ ہو پھر وہ پوری زندگی روزے رکھے نمازیں پڑھے اللہ کے راستے میں وقت لگائے پوری زندگی قرآن شریف کی تلاوت کرے یہاں تک کہ قرآن شریف کا حافظ ہو جائے عالم کلاس کی ساری کتابیں پڑھ لے اور پوری زندگی اللہ والوں کی صحبت میں گزار دے دفاعی کاموں میں گزار دے جمعیت کی محنت میں گزار دے لیکن ایمان نہ ہو تو فرمایا کہ اس کو ثواب نہیں ملے گا تو اس نے جو اچھے کام کیے وہ کیا فرمایا کہ ہاں اس نے جو اچھے کام کیے اللہ اس کا بدلہ اس کو دنیا میں عطا فرمائیں گے کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص کے پاس ایمان نہیں اور وہ اچھے کام کرتا ہے اور اس کی کوئی ادا اللہ کو پسند آ جاتی ہے تو اللہ اسے ایمان کی دولت سے مالا مال فرما دیتے ہیں ایک غیر مسلم وہ بار بار میرے سے ملاقات کرتا رہتا ملتا رہتا میرے بہت اچھے تعلقات تھے اس کے ساتھ مجھے کسی نے بتایا کہ یہ تو رمضان کے روزے رکھتا ہے 27 رمضان کا روزہ رکھتا رمضان میں کئی روزے رکھتا ہے مسلمانوں کی جو مشابہت اختیار کرتا ہے روزے رکھتا ہے میں دل دل میں سوچنے لگا کہ اس بیچارے کے پاس ایمان تو ہے نہیں یہ روزے رکھے گا اس کا ثواب تو اس کو ملے گا نہیں کچھ ہی وقت کے بعد مجھے یہ اطلاع ملی کہ اس شخص نے کلمہ پڑھ دیا ایمان قبول کر دیا اور ایمان پہ داخل ہو گیا اس وقت مجھے افسوس ہوا کہ تاطیب وہ کیا سوچتا ہے اور اللہ کی پلاننگ کیا ہے کیا پتا کس کی کون سی ادا اللہ کو پسند آ جائے ایمان ہو یا نہ ہو یہ سب اللہ کے بندے ہیں یہ سب اللہ کی مخلوقات میں سے ہیں ہمیں تو یہ چاہیے تھا کہ ہم ان کے لیے روتے ہم ان کے لیے تڑپتے کیونکہ جو انسان بغیر ایمان کے اس دنیا سے چلا گیا یوں فرمایا کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے برباد ہو جائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آگ میں جلے گا
जहन्नम की आग में जलेगा, अल्लाह ताला उससे कभी भी खुश नहीं होंगे, अल्लाह नाराज होंगे। शिर्क ऐसी चीज है कि इस गुनाह को अल्लाह माफ नहीं फरमाएंगे। सवाल होता है कि अल्लाह तो जो चाहे वो कर सकते हैं, वो तो मालिकुल मुल्क है, वो तो बादशाहों के बादशाह है, तो अल्लाह चाहे तो शिर्क भी माफ फरमा सकते हैं, फिर क्यों जो शिर्क करके गया उसकी माफी क्यों नहीं? फरमाया बेशक अल्लाह जो चाहे वो कर सकते हैं, वही अल्लाह ने अपने कुरान में ये ऐलान कर दिया जिसका खुलासा ये है कि मैं जो चाहूंगा माफ कर दूंगा, जो गुनाह करके आए चाहूं तो माफ भी कर दूं, चाहूं तो पकड़ भी लूं, लेकिन जो शिर्क करके आया, मेरे साथ किसी और को मेरा पार्टनर समझ के आया, मेरे साथ किसी और को मेरा शरीक समझ के आया, उसको अल्लाह फरमाते कि मैं माफ नहीं करूंगा। अल्लाह तने तना बादशाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये बहुत बड़ा जुमला है, बहुत वसनी जुमला है। ये तो उम्मत जो है ये बड़ी मुबारक उम्मत है, हमें चाहिए कि हम चलते फिरते उठते बैठते मोहब्बत की जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह हर नमाज के बाद ला इलाहा इल्लल्लाह तीन मर्तबा पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोने से पहले पढ़ ले, सोकर उठे जब पढ़ दे, बाइक पर सवारी करे जब पढ़ दे, जब अपने घर से बिजनेस पे आने के लिए निकले तब ये कलीमा पढ़ ले, क्योंकि ये कलीमा जो है ये बहुत वजनी है। ये वो कलीमा है कि सातों आसमान और सातों जमीन को एक पलड़े में रख दिया जाए और इस कलीमे को एक पलड़े में रख दिया जाए। यूं फरमाया कि कलीमे वाला पलड़ा झुक जाएगा, ये बड़ा वजनी कलीमा है, इस कलीमे को पढ़े बगैर कोई ईमान में दाखिल हो नहीं सकता, कोई अल्लाह का प्यारा बन नहीं सकता, कोई अल्लाह का महबूब बन नहीं सकता। अभी भी दुनिया में कितने ऐसे सालिकीन हजरात हैं जो अल्लाह की मोहब्बत चाहते हैं, अल्लाह का ताल्लुक चाहते हैं और रोजाना बिना नागा दिन में दस दस हजार मर्तबा ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द करते रहते हैं। हमें भी चाहिए कि हम इस कलीमे को मोहब्बत की जुबान के साथ पढ़ें, ला इलाहा, कि अल्लाह के अलावा किसी से कुछ नहीं होता, कौन बादशाह कौन तो का अल्लाह, इबादत किसकी की जाएगी? फरमाया अल्लाह की, खालिक कौन तो का अल्लाह, मालिक कौन तो का अल्लाह, पालनहार कौन तो का अल्लाह, वो अल्लाह की कुदरत के क्या कह रहे हैं, एक नापाक कतरे पर, एक नापाक कतरे से पूरा नक्शा तैयार कर दिया, पूरे इंसान को तैयार कर दिया। हालांकि कभी भी पानी पर कोई नक्शा तैयार नहीं होता, नक्शा तो कागज पर तैयार होता है, नक्शा तो दीवार पर तैयार होता है, नक्शा तो नोटबुक में तैयार होता है, ये इंसान का पूरा नक्शा एक नापाक कतरे पर ये किसने तैयार किया, ये कौन है इंसानों को बनाने वाला, ये कौन है खालिक, ये कौन है मालिक, ये कौन है पालनहार, ये कौन है जो सारी दुनिया का निजाम चला रहा है, ये कौन है जो रब्बुल आलमीन है, ये कौन है जिसकी 18,000 रसम की मखलूकात है। फरमाया कि ये अल्लाह है, ये अल्लाह वही अल्लाह जो हमें खिला रहा है। हमें फरमाया कि अल्लाह से मोहब्बत करो क्योंकि अल्लाह हमें खिलाते हैं, अल्लाह हमें पिलाते हैं, अल्लाह हमारी जरूरियात को पूरा करते हैं और उस अल्लाह की कुदरत के क्या कह रहे हैं, और उस अल्लाह की ताकत के और उस अल्लाह की किबरियाई के और उस अल्लाह की वहदानियत के और उस अल्लाह की कुदरत के क्या कह रहे हैं। माँ के पेट में अंधेरी कोठड़ी में पूरे इंसान को अल्लाह तैयार कर रहे हैं, हालांकि अंधेरे में कोई काम नहीं होता, मगरिब के बाद सब दुकानें वाले लाइटिंग शुरू कर देते हैं, क्या बात है, ग्राहक आएंगे अपने सामान अपनी चीज कैसे बताएंगे, अपना माल कैसे बेचेंगे, ग्राहक से बात कैसे करेंगे। इंसान जब रात में अपने घर में होता है, लाइटिंग शुरू कर देता है, फिर खाने के लिए बैठता है, सोचता है अंधेरे में मुझे खाना नजर नहीं आएगा,
पानी नजर नहीं आएगा, मुझे मेरे बच्चे नजर नहीं आएंगे, तो इंसान जो सारे काम करता है वो रोशनी में करता है। अभी अल्लाह की तरफ से रोशनी है, जब रात होती है फिर इंसान बिजली शुरू कर देता है, लाइट शुरू कर देता है। तो इंसान जो अपने कामों को अंजाम देता है वो रोशनी में अंजाम देता है। वाह अल्लाह पाक, आपकी कुदरत के क्या कहने, आपकी ताकत के क्या कहने, आप पूरा इंसान बना रहे, आंखों को बना रहे, नाक बना रहे, कान बना रहे, दिल दिमाग बना रहे, हाथ बना रहे, उंगलियां बना रहे, ये अंगूठा बना रहे, ये फिंगरप्रिंट बना रहे, ये पैर बना रहे, पैर की उंगलियां बना रहे, और पूरा बदन बना रहे। और कहां पर फरमाया, मां के पेट में और अंधेरी कोठड़ी में। ये कौन है बनाने वाला, फरमाया कि ये अल्लाह है। वही अल्लाह जो हमारी तन्हाइयों को देखता है, वही अल्लाह जो हमारी जलवत को देखता है, वही अल्लाह जो हमारी खलवत को देखता है। हमारी रातें कैसे गुजरती है, रात का आखिरी पहर क्या हम मीठी नींद के साथ गुजारते हैं या मुसल्ले को आबाद करते हुए गुजारते हैं, वो अल्लाह देखता है। रात के आखिरी पहर में कौन खर्राटे लेकर सो रहा होता है और कौन खुदा के सामने अपने गरम गरम आंसू बहा रहा होता है, अपने आखिरत की फिक्र कर रहा होता है, कब्र की मीठी नींद की फिक्र कर रहा होता है, ये अल्लाह देख रहे हैं। कौन रातों को दोस्तों के साथ कंपनियों में मजा कर रहा, गीबतें कर रहा, अल्लाह को नाराज कर रहा, रात को लेट देर देर तक जाग रहा, और कौन है जो रातों को घर में जाकर अपने मुसल्ले को बिछाता और कुरान शरीफ को हाथ में लेता और कुरान शरीफ को चूमता और इसको सीने से धराता कि ये मेरे अल्लाह की किताब है, ये मेरे खालिक की किताब है, ये दुनिया में सबसे बेहतरीन जो किताब है वो कलामुल्लाह है, वो किताबुल्लाह है, ये अल्लाह का कलाम मेरे हाथ में, इतनी ऊंची चीज, इतनी ऊंची किताब, और ये मेरे गुनहगार हाथ। वाहे रे अल्लाह, आपका एहसान है, आपका करम है कि आज आपका कुरान मेरे हाथ में, वो कुरान शरीफ को सीने से लगाता और मोहब्बत की जुबान से अल्लाह का कुरान पढ़ता। कौन सुन रहा है, कल मेरा अल्लाह सुन रहा है, पाव पाला हो रहा है, आधा पाला हो रहा है, जल्दी 5 मिनट में पाव पाला हो जाए, 20 मिनट में एक पाला हो जाए। मेरे अजीजों, हमें किसको बता रहे हैं कि हमने पाव पारा पढ़ा, हमें किसको बता रहे हैं कि हमने एक कुरान एक पारा पढ़ा, हमें किसको बता रहे हैं कि हमने 5 पारे पढ़े। काश दो रुकू पढ़ते, मोहब्बत की जुबान से पढ़ते, अपने अल्लाह को सुनाते, हमारा खालिक खुश हो जाता, हमारा मालिक खुश हो जाता, हमारा पालनहार खुश हो जाता। ये कुरान शरीफ को हम अपने घर में अहमियत देते। कितने वो घर है जिसमें अल्लाह के कुरान पर धूल चढ़ी हुई है, कितने वो मकान है जहां पर अल्लाह के कुरान को एक तरफ रख दिया गया है। एक काश हम अल्लाह के कुरान को सीने से लगाते, हमारे घर की मस्तूरात कुरान शरीफ को पढ़ती, हमारे बच्चे अल्लाह के कुरान को पढ़ते। बाप को चाहिए था कि अपने घर में ऐसा नूरानी और ऐसा कीमती और ऐसा जबरदस्त माहौल बनाता कि घर का हर फर्द अल्लाह का कुरान पढ़ता, घर में फजाइल अमल की तालीम होती, अल्लाह का कुरान पढ़ा जाता। तो मुझे अल्लाह की जात से उम्मीद है, आमीनों से जान छूट जाती। ये कुरान सिर्फ तावीज की किताब नहीं, ये कुरान सिर्फ बरकत की किताब नहीं। दुकान की ओपनिंग हो रही, वहां यासीन शरीफ पढ़ती बरकत के लिए, ये कुरान सिर्फ उसकी किताब नहीं। दुकान का ओपनिंग हो रहा, कुरान शरीफ खोल के बैठ गए, ये कुरान सिर्फ बरकत की किताब नहीं, ये कुरान में तो हिदायत है, ये अल्लाह का कलाम है। मेरे अजीजों, ये कुरान हमारा सच्चा दोस्त है, ये हमें दुनिया में भी काम आएगा, ये हमें कब्र में भी काम आएगा, ये हमें कब्र के अजाब से बचाएगा, ये हमें हशर में काम आएगा, ये कुरान हमें पुल सिरात पर काम आएगा। और कुरान ऐसा सच्चा दोस्त है जो हमें इंशाअल्लाह जन्नत तक पहुंचा कर रहेगा। और अगर जन्नत में पहुंच गए तो हम कामयाब हो गए, जन्नत पहुंच गए, जन्नत मिल गई, फरमाया हम कामयाब हो गए। अल्लाह का कुरान कहता है, फमन ज़ुहज़िहा अन्नार वउद्खिलल जन्नता फ़क़द फ़ाज़। अल्लाह का कुरान कहता है, खुलासा ये कि जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल
दिया गया। अल्लाह का कुरान कहता है जिसमें अल्लाह फरमाते हैं कि वो कामयाब हो गया। कामयाब कौन हो गया? फरमाया कि जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब हो गया। इसलिए फरमाया इंसानों को चाहिए कि ऐसे अमल करें कि अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह जहन्नम से बचा ले। कितने ईमान वाले वो होंगे जो जन्नत में तो जाएंगे लेकिन जहन्नम में सजा भुगत कर कोई इंसान नापाकी के साथ, दिल की गंदगी के साथ जन्नत में नहीं जाएगा, फिर जन्नत में कैसे जाएगा? यूं फरमाया कि पाक साफ होकर एक मोमिन जन्नत में जाएगा। बहुत खुशनसीब है वो जो दुनिया में अपने आप को पाक साफ कर ले, दिल से असद को निकाल दे, कीने को निकाल दे, बुक्स को निकाल दे, अदावत को निकाल दे, नफरतों को निकाल दे, किसी अल्लाह वाले की सोहबत में जाकर, जो अल्लाह वाले जो रूहानी डॉक्टर हैं उनकी सोहबत में जाकर कैंसर हो गया फौरन डॉक्टर के पास, शुगर हुई डॉक्टर के पास, प्रेशर हुआ डॉक्टर के पास, सर में दर्द हुआ डॉक्टर के पास। क्या बात है कि जिंदगी गुजारने का मजा नहीं आ रहा है और दिल में बेचैनी लग रही है, बीमारी के साथ वो तंदुरुस्ती नहीं मिल रही है, इसलिए इंसान फौरन डॉक्टर के पास। डॉक्टर के पास जाने से मना नहीं फरमाया, यूं फरमाया सर दुख रहा है इलाज के लिए जाना है, डॉक्टर के पास जा रहे हैं। रास्ते में जाते हुए अपने अल्लाह से बातें करो, अपने खालिक से बातें करो, अपने मालिक से बातें करो कि मेरे अल्लाह ये मेरा सर दुख रहा है और मुझे शिफा आपके अलावा कोई नहीं दे सकता। ए अल्लाह मैं फुला डॉक्टर के पास इलाज के लिए जा रहा हूँ, उसकी दवा में आप मेरे लिए शिफा रख दीजिए क्योंकि शिफा देने वाली जात आपकी है। या प्यारे अल्लाह जहां मेरे लिए इस बीमारी की शिफा रखी हुई है अपने फजल से आप मुझे वहां पहुंचा दीजिए। अब बंदा जा रहा है इलाज के लिए, नजर किस पर है? डॉक्टर पर? फरमाया ना। दवा पर? फरमाया ना। नजर किस पर है? तो कहा अल्लाह की जात पर, कि शिफा देने वाली जात अल्लाह की है। नजर कैसे अल्लाह पर है? फरमाया कि ये बंदा अल्लाह से बातें करता करता गया, ये बड़ा डॉक्टर है और इसकी दवा के अंदर बड़ी तासीर है और इसके पास तो बहुत से लोग आ जाते हैं। डॉक्टर की बड़ाई उसके दिल में नहीं, इसके दिल में अल्लाह की बड़ाई है कि अल्लाह सबसे बड़ा है, शिफा देने वाली जात अल्लाह की है। सारी दुनिया के इलाज ला के रख दिए जाए और अल्लाह न चाहे तो उसको शिफा नहीं मिल सकती, उसको शिफा नहीं मिल सकती। और इंसान थोड़ी कोशिश कर ले, मेहनत कर ले, सीधा साधा डॉक्टर हो लेकिन अल्लाह उसकी दवा में शिफा रख दे तो उसको शिफा मिल सकती है। शिफा देने वाली दात अल्लाह की है। मेरे अजीजों ये जो अल्लाह ने ईमान दिया है ये बहुत बड़ी नेमत है। अल्लाह के खजाने की सबसे कीमती दौलत, सबसे कीमती अगर कोई हो तो वो ईमान है। मेरे अजीजों मुसलमान भाइयों, ईमान वालों खुश हो जाओ, खुश हो जाओ कि अल्लाह ने ईमान दे दिया, बहुत बड़ा जैकपॉट मिल गया, बहुत बड़ा खजाना मिल गया, खुदा की कसम बादशाहत मिल जाती, ईमान न मिलता तो हलाक हो जाते, सब कुछ मिल जाता ईमान न मिलता बर्बाद हो जाते। ये दुनिया की जिंदगी चंद रोजा है, ये वक्ती है, ये फानी है, ये दिल लगाने की जगह नहीं है। दिल लगाने की जो जगह है वो आखिरत है। एक मोमिन कभी भी दुनिया से दिल नहीं लगाता, एक मोमिन चीजों से दिल नहीं लगाता, एक मोमिन घर से दिल नहीं लगाता, एक मोमिन दुकान से दिल नहीं लगाता, वो तो जरूरत के लिए जाता है। मोमिन का दिल कहाँ लगता है? फरमाया कि मस्जिद में। मछली का दिल कहाँ लगता है? फरमाया के पानी में। पानी के बगैर मछली को इंग्लैंड घुमा लाओ, अमेरिका घुमा लाओ, पनामा घुमा लाओ,
क्या वो खुश हो जाएगी? वो तड़पती रहेगी, वो बेचैन रहेगी। मोमिन कहीं भी जाता है पहले मस्जिद को तलाश करता है, उसको पता है कि ये मेरे अल्लाह का घर है। अपने घर जाता है, किसका घर है? कहता है मेरा घर है। किसका घर है? साबिर भाई का मकान है। ये किसका मकान है? असलम भाई का मकान है। ये किसका मकान है? का आरिफ भाई का मकान है। ये ऊंची मस्जिद ये किसका मकान है? का ये अल्लाह का मकान है। ये अल्लाह का घर है। यहाँ क्या मिलेगा? का अल्लाह मिलेगा। और अल्लाह मिल गया तो का सब कुछ मिल गया। ये वो जगह है, यहाँ आके इंसान दुनियावी बातचीत नहीं करता, ये इबादत की जगह है। यहाँ जिसको भी देखो वो अल्लाह को याद करता, अल्लाह का कुरान पढ़ता। अब क्या हो रहा है? का फजाइले नष्ट हो रहा है, दरमियानी बात हो रही है, आखिरी बात हो रही है, तश्कील हो रही है, मुजाकरे हो रहे हैं। अरे लोगो, अल्लाह के रास्ते में निकलो, अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाओ। अल्लाह हमारा मोहताज नहीं है, हम अल्लाह के मोहताज है। अल्लाह का दीन हमारा मोहताज नहीं है, हम अल्लाह के मोहताज है। ये चलता फिरता मदरसा है, दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत, ये चलता फिरता मदरसा है। इस मुबारक मेहनत में हिस्सा लो, इस मुबारक मेहनत में आगे बढ़ो। ये वो रास्ता है। अल्लाह का रास्ता कहाँ पहुंचाता है? नौसारी का रास्ता नौसारी पहुंचाता है, मुंबई का रास्ता मुंबई पहुंचाता है, भरूच का रास्ता भरूच पहुंचाता है, पालनपुर का रास्ता पालनपुर पहुंचाता है। अल्लाह का रास्ता कहां पहुंचाता है? अल्लाह का रास्ता ये अल्लाह तक पहुंचाता है। ऐसे ही इतने बड़े उलमा हजरत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, ऐसे ही अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के रास्ते में नहीं गुजार दी। हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवला दावत बरकातों पूरी जिंदगी मेहनत कर रहे, अल्लाह के पिछड़े हुए बंदों को अल्लाह से जोड़ने की कोशिश कर रहे, कभी यहाँ कभी वहाँ, कभी दर बदर, कभी उनके घर कभी अपने घर। क्या बात है? का ईमान मजबूत हो जाए, अल्लाह का कलिमा ये पूरी दुनिया में बुलंद हो जाए और पूरी दुनिया के लोग इस्लाम पे दाखिल हो जाए और हमेशा हमेशा के लिए कामयाब हो जाए। इसलिए मेहनत हो रही है, कोशिश हो रही है। मेरे अजीजों, हमें अल्लाह के रास्ते में वक्त भी लगाना है, अल्लाह वालों की सोहबत में भी जाना है, अल्लाह वालों से जुड़ना भी है, अल्लाह के रास्ते में वक्त भी लगाना है, मेहनत भी करनी, कोशिश भी करनी, कुर्बानी भी देनी। हजरत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन की मेहनत करते करते गुजार दी। बैत किससे हुए? फरमाया हजरत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह से बैत भी हुए। 10 साल हजरत की सोहबत उठाई, यहाँ तक के हजरत ने उनको खिलाफत के मकाम से सरफराज फरमाया। उनके अंदर वो उम्मत का दाद, उम्मत का हाम, उम्मत की कुड़त पूरी दुनिया में उन्होंने कैसे अल्लाह का दीन जिंदा हो जाए, इसके लिए मेहनत की, कोशिश की, अपने दिल में सच्ची तड़प रखी और तड़पे उम्मत के खातिर अल्लाह ने उनसे कैसा काम लिया। आज पूरी दुनिया में ये दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत चल रही है, हजरत को उसका सवाब मिल रहा है। इसलिए हमें तो यूं फरमाया, अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाओ, महाना 3 दिन लगाओ, सालाना चिल्ला लगाओ, बार बार 4 महीने लगाओ, अंदरून जाओ, बैरून जाओ। बैरून क्यों जाओ? लोगों की इस्लाह हो जाए। फरमाया ना ना ना, बैरून जाना है अंदरून बनाने के लिए, अंदरून बनाने के लिए कि मेरा ईमान मजबूत हो जाए, मेरा ताल्लुक अल्लाह के साथ जुड़ जाए। इसलिए मेरे अजीजों, अल्लाह के रास्ते में वक्त भी लगाते रहो। मैं तो हैरत में रह गया, हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवला दावत बरकातहू अभी कुछ वक्त पहले सहारनपुर का सफर किया। हजरत मौलाना हाफिज साहब रहमतुल्लाह, हजरत मौलाना हाफिज साहब दामत बरकातहू जो सहारनपुर के शेखुल हदीस है, हजरत शेख ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के दामाद है, उनकी खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर होकर अर्ज किया, जिसका खुलासा ये, हजरत पूरी जिंदगी अल्लाह वालों की सरपरस्ती में और अल्लाह वालों की रहबरी में गुजार दी, यह अब आखिरी आखिरी वक्त है, इसको मैं किसी अल्लाह वाले से हट डट कर अपनी जिंदगी नहीं गुजारना चाहता, बल्कि अभी भी मैं किसी अल्लाह वाले से बैत होकर अपने आप को किसी अल्लाह वाले के हवाले कर मैं अपनी जिंदगी गुजारना चाहता हूँ। इतनी बड़ी हस्ती हजरत मौलाना हाफिज साहब रहमतुल्लाह अलैह से बैत हो रहे। हजरत मौलाना अहमद लाख साहब दामत बरकातहू किनसे बैत?
फरमाया हजरत मौलाना अली मियां नदवी साहब रहमतुल्लाह अलैह, तो हमारे ये दावत और तबलीग के बड़े बड़े अकाबिरीन ये भी किसी अल्लाह वाले से बैत है और जिंदगियां कुर्बानी देते हुए उमूमियत के साथ अल्लाह का दीन जिंदा हो जाए पूरी जिंदगियां गुजार दी। एक मरतबा एक शख्स ने कहा दावत और तबलीग का काम तो बहुत ऊंचा, इसकी अजमत इसकी बरकत तो है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिदें भरी हुई और हम लोग नौजवानों के सर पर टोपियां और नौजवानों के चेहरे पर दाढ़ियां और रस्म और रिवाज आहिस्ता आहिस्ता खत्म होते हुए और शिर्क और बिदात से उम्मत बचती हुई, ये इस्लाम का बहुत बड़ा एहसान है। एक शख्स बयान कर रहे थे, बयान में उन्होंने कहा कि भाई दावत और तबलीग के काम से बेहद हो जाओ। क्या कहा? बड़ी अहम बात कर रहा हूं, दावत और तबलीग के काम से बेहद हो जाओ, ये काम ही शेख है। मैं पूरा हिल गया, मैंने कहा फिर मौलाना इलियास साहब क्यों बैत हुए, मौलाना यूसुफ साहब क्यों बैत हुए, मौलाना इनामुल हसन साहब क्यों बैत हुए, मौलाना उमर साहब पालमपुरी रहमतुल्लाह अलैह हजरत शेख से क्यों बैत हुए, ये मौलाना इब्राहिम साहब देवदा दामद बरकातुहुम क्यों बैत हुए, हजरत मुफ्ती अहमद खानपुरी साहब ये क्यों बैत हुए, हजरत कारी अब्दुल रशीद अजमेरी साहब ये क्यों बैत हुए, ये हमारे अकाबरीन बैत क्यों नहीं हुए, जब ये काम ही शेख था तो इस काम से बैत हो जाते। मैंने वक्त लिया मौलाना इब्राहिम साहब देवला दामत बरकात रूम से मुलाकात के लिए, मुझे 4:30 बजे के करीब का वक्त मिला, मैं हजरत के पास गया, मैंने कहा हजरत एक बुजुर्ग एक शख्स यूं कह रहे थे कि दावत के काम से बैठ हो जाओ, ये बात सही है? हजरत ने फरमाया बेटा जिसने भी कहा अपनी जहालत की वजह से कहा, ला इल्मी की वजह से कहा, काम और चीज है शेख और चीज है, हमें किसी अल्लाह वाले से जुड़ना, मामूलात की पाबंदी करना और अल्लाह के रास्ते में वक्त लगाना, मुलाकातों में जाना, उम्मत की फिक्र को और उम्मत के दर्द को और उम्मत के गम को अपने सीने में रखना। मेरे अजीजों एक वक्त आएगा मैं और आप दुनिया से चले जाएंगे, मेरा और आपका इंतकाल हो जाएगा, ये वक्त है अल्लाह को मनाने का, ये वक्त है अल्लाह को राजी करने का। एक शख्स एक बुजुर्ग से बैत हुए, हजरत ने फरमाया कि आप रोजाना एक पारा अल्लाह का कुरान पढ़ो। कितना? रोजाना एक पारा। दावत और तबलीग की मुबारक मेहनत में हमें ये बताया जा रहा है कि रोजाना एक पारा अल्लाह का कुरान पढ़ो। वो बुजुर्ग फरमाने लगे 43 साल हुए, 43 ईयर्स हुए, आज तक वो मेरा एक पारा नागा नहीं हुआ, आज तक वो मेरा एक पारा नागा नहीं हुआ, मामूलात की पाबंदी तरक्की का जीना है, ये क्या हो रहा है? फरमाया कि मेहनत हो रही है। एक बुजुर्ग 16 साल से साहिब उद्दहर एक दिन रोजा रखते एक दिन इफ्तार करते, एक दिन रोजा रखते एक दिन इफ्तार करते, एक बुजुर्ग 23 साल से साहिब उद्दहर एक दिन रोजा रखते एक दिन इफ्तार करते, तबेल में एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई तो रोजाना एक कुरान पढ़ते, रोजाना एक कुरान पढ़ते, रोजाना एक कुरान पढ़ते। फलाने एक जगह पर नाम याद नहीं आ रहा, एक बुजुर्ग से मुलाकात हुई, मेरी मुलाकात हुई, रोजाना 30,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते, हमारे हजरत रहमतुल्लाह भी अलैह रोजाना 12,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते, सैयदना हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रोजाना 12,000 मरतबा इस्तग़फार फरमाते। मुंबई में एक बुजुर्ग मौजूद है अभी, उनका नौसारी आना जाना होता है, रोजाना 12,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते। मेरे एक दोस्त मरहूम हो चुके, फरमाया कि रोजाना 5,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ते। ये क्या है? आखिरत सामने है, मौत सामने है, पता है ये दुनिया फानी है, फानी दुनिया से दिल नहीं लगाया जाता, यहाँ से चले जाना है। कहाँ है हमारे परदादा, कहाँ है उनके अब्बा, कहाँ है उनके अब्बा, कहाँ है 150 साल पहले सूरत में रहने वाले? मेरे अजीजो ये मौका एक दिन हाथ से चला जाएगा, यहाँ के पद हो जाएगी, मैं और आप अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे, ये दुनिया दिल लगाने की जगह नहीं, दिल लगाने की जगह आखिरत है। जरा कब्रिस्तान में चक्कर लगाओ, अपने रिश्तेदारों को देखो, ये लोग हमारी तरह थे, हमारी आंखों के सामने थे, आज कहाँ है? का जमीन के नीचे है, आज कहाँ है? फरमाया कि अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, अन करीब मैं और आप अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे, वहां का रोना, वहां का तड़पना, वहां का अफसोस करना काम नहीं आएगा। मेरे अजीजों सीधे साधे एक सादगी के साथ अपनी जिंदगी गुजारो, रस्म और रिवाज को खत्म करो, अल्लाह के दीन की तरफ आओ, अपने घर में फजाइल अमाल की तालीम करो,
बुढ़ापे में इंसान सोचता है कि मेरा बच्चा मेहनत करे और मैं खाता रहूं, अरे अपनी कब्र के बारे में भी तो सोचो कि मेरा बच्चा नेक हो, हाफिज हो, आलिम हो, काली हो, मुफ्ती हो, दीन का दाई हो, अल्लाह का वली हो, ताकि मैं कब्र में हूँ और मैं आराम से रहूं, वो मुझे इसाले सवाब करता रहे, मुझे सवाब पहुंचता रहे। मेरा अजीजो, अपने घर के माहौल को दीनदार बनाओ। ए ईमान वालों, अपने आप को और अपनी फैमिली को जहन्नम की आग से बचाओ, जहन्नम की आग से बचाओ। अल्लाह बड़े करीम है, बड़े रहीम है, माफ करके खुश हो जाते हैं, माफी मांगने वाले को पसंद फरमाते हैं। जो अल्लाह के सामने हाथ फैलाए, अल्लाह के सामने सलफ सवाली हो जाए, वो अल्लाह को बड़ा प्यारा है। दुनिया में कोई किसी का इतनी शिद्दत से इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदों और अपनी बंदियों की तौबा का इंतजार करता है। इंसान अब भी फुर्सत तौबा है, देर न कर, वो अभी गिरा नहीं, जो गिरा फिर समझ गया। ऊंट बंदे बांध कमर, क्या डरता है, फिर आगे आगे देख अल्लाह क्या करता है। कर ले तौबा, अभी भी वक्त है, फिर ये न कहना कि हिसाब बहुत सख्त है। अब तो हीरो लोग आ रहे, हीरोइन आ रही, क्रिकेटर आ रहे, अरे मेरा अजीज हम भी तो आ जाए, अल्लाह को बड़ा करीम पाएंगे। तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, वहां तक कोई भी आ जाए खुदा के दरबार में वेलकम पाएगा, मरहबा पाएगा, अहलम व सहला पाएगा। अरे अपने आप को अल्लाह के हवाले करो, अल्लाह सारी परेशानियों को खत्म करेगा, सारे रास्ते खोलेगा, दुनिया में आफियत अता फरमाएगा और अल्लाह ईमान के साथ इस दुनिया से ले जाएगा इंशाअल्लाह। तो तय करो कि इंशाअल्लाह हम अपनी पूरी जिंदगी अल्लाह के दीन की मेहनत करते करते गुजारेंगे इंशाअल्लाह, और अल्लाह वालों की सोहबत भी उठाते रहेंगे। अल्लाह ताला हमें अमली जिंदगी बनाने की तौफीक और सआदत अता फरमाए। थोड़ा सा रास्ता दे दीजिए, आगे चापा बाजार में बात करेंगे।